तो यो व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सभी लोग। वेलकम बैक टू अनदर न्यू अनबॉक्सिंग वीडियो। तो आज सबसे एक्साइटिंग दिन है मेरा, क्योंकि आज मैं इसे अनबॉक्स करने वाला हूँ। एक मिनट, ये लो, डिंग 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 डिंग, प्लेसिफो वाला ये ग्लोब, जो कि आपको ऑर्बिट वाला है। ग्लोब में आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट मैं इसको निकालता हूँ। ये है ये वाला, इसको फेंक दो। और ये निकलता कैसे है? ऐसे निकल गया। और भाई साहब, इधर से एक ग्लोब। वाह, ये कितना बड़ा ग्लोब है और इतने सारे एनिमल्स हैं। और इधर इंडिया का है। ये रहा, इंडिया मिल गया। ताजमहल देखो। तो अंदर और क्या है? ओह, ये क्या है? इसको निकल। ओह, ये स्टैम्प है। कौन सा, किसके लिए स्टैम्प है? देखते हैं। स्टैम्प, प्लेसिफो वाला स्टैम्प। और खोजना सबसे बेकार। भाई साहब, ये अलग लेवल हो गया मेरा। इसमें पासपोर्ट दिया है, रियल का नहीं, फेक का है। तो इधर देखते हैं फर्स्ट पेज में क्या। ओ तेरी, ये तो रियल पासपोर्ट जैसा है। इधर देखते हैं। इधर फ्लैग चिपकाना है और इधर लिखना है। और इधर ओ स्टैम्प इधर के लिए है। समझ में आया। तो अभी और क्या है अंदर? ओ तेरी, इसमें तो और भी को बहुत सारे, हाँ और भी है इसमें। एक तो हमारा गाइड मिला है और एक कुछ तो कॉपी मिला है। ये उल्टा था। ये वाला कॉपी मिला है। ओ, ये तो वीज़ा है। ये बोर्डिंग कार्ड है एरोप्लेन का। ये फ्लैग का स्टिकर है क्या? ये है फ्लैग का स्टिकर, मतलब ये नहीं, ये है फ्लैग्स का स्टिकर है ये। तो अब देखते हैं टैबलेट में क्या होता है। इसमें कनेक्शन करना पड़ता है। मैंने पहले से ही कर लिया था कनेक्शन। तो अभी मैंने अपना टैबलेट ओपन कर दिया। ये वाला ऐप होगा, ये वाला ऑर्बिट अर्थ। इस पर क्लिक करना है। मैं तो इधर क्विज खेल रहा था। ये ऑर्बिट का है पूरा। तो फर्स्ट हमको क्या करना है, हम एयर एक्सप्लोर मारते हैं। इसको ऐसे करते हैं और अभी हम इस पे पॉइंट करेंगे टैबलेट पे। टैबलेट में इधर का पॉइंट करेंगे और इधर सारे एनिमल्स दिखाते हैं। तो ये तो हो गया। उसके बाद टूर में जाते हैं। टूर में ये एनिमल्स पहले प्ले करते हैं। इसमें लोडिंग हो रहा है। इधर सारे एनिमल्स दिखा रहे, देखो। ये देखो, मैंने इधर इसको क्लिक करूँगा, इसको। तो ये सारी इंफॉर्मेशन देते हैं इस एनिमल्स के बारे में। जैसे कि मैं पीकॉक के बारे में बोलूँगा। ये लो पीकॉक। सो आपने देख लिया। तो अभी ओको पार्क में जाते हैं। ओको पार्क में
आपको क्विज जैसे मिलेगा। ओको पार्क। तो इसमें दो गाइड मिलते हैं और उसमें कुछ तो खराबी आते हैं। इसमें इधर लिखा होता है और उसमें आपको देख के उसको सॉल्व करना है। अगर आपको कुछ ना आए तो इसमें हिंट भी आता है। इधर रेडी टू हेल्प मारते हैं। तो हम इधर से हिंट लेंगे। इधर इसको रिवील मारते हैं। इधर हर्बीवोरस एंड मोर ट्रीज। हर्बीवोरस तो आपको पता होगा। हर्बीवोरस जैसे मैं एक लूँगा जिराफ। और नेचर में आपको प्लांट्स मिलना है। प्लांट्स चाहिए। नेचर ये रहा। इसमें कोई भी ट्री लगा लो। ये क्या हुआ? अगर आपका गलत हुआ ऐड हर्बीवोरस एंड मोर ट्रीज। हर्बीवोरस आपको इधर ट्रीज ये भी ले लो। ये वाला मैंने सिलेक्ट किया, इधर लगा। और एनिमल्स में हर्बीवोरस ज़ेब्रा एक हर्बीवोरस होता है, तो इसको ले लो। और मेरा ये नहीं हो रहा तो आपको कैसे भी करना है, ठीक करना है। और उसमें क्विज विज में इसमें मैंने ऐसे क्वेश्चन आंसर आता है। इधर व्हाट इज द फर कलर ऑफ एक्स। तो ये हो गया, मैं रेड ब्राउन मार रहा हूँ, ये गलत हो गया। ऑरेंज मार रहा हूँ, ये मैंने ठीक किया। 0 पॉइंट्स मिले मेरे को, कोई बात नहीं। रेनडियर तो इधर लगा मेरा। ऐसा मैं अभी सीख रहा हूँ, बच्चा हूँ ना मैं, तो सारे हो गए। बस एक मिस्ट्री रह गया। मिस्ट्रीज में आपको मिस्ट्री सॉल्व करनी होती है। ऐसे ले, ये ट्रिप टू एशिया मार रहा हूँ मैं। ऐसे आपको ऐसे देना है और आपको हिंट से इसको पूरा करना है। और इधर वेयर डू यू फाइंड डम्पलिंग्स, इधर ग्लोब में खोजना होता है, ठीक है। इधर ग्लोब में ऐसे खोजना होता है। तो आज के लिए इतना। बाय बाय, टाटा।